अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। मेरा नाम मोहम्मद इशफ़ाक़ है और आप देख रहे हैं मेरा चैनल टेक्नीशियन सऊदी वाले। दोस्तों, इस वॉशिंग मशीन में साउंड बहुत ज़्यादा आ रहा था और इसका जो पुल स्टेयर है, इसका पंखा है, वो भी घूम नहीं रहा था। तो आइए इसको ऑन करके देखते हैं। तो देखें अभी इसका। एक तो इसकी जो मोटर है वो साउंड कर रही है बहुत ज़्यादा, और उसके जो बुश हैं, वायरिंग है, वो ख़राब है। और दूसरा, इसका बेल्ट टूटा हुआ था जिसकी वजह से इसका पुल स्टेयर या पंखा नहीं घूम रहा था। तो इसकी मोटर को खोलेंगे और इसके जो वायरिंग हैं या बुश हैं वो चेंज करेंगे। तो आइए देखते हैं। देखें, हमने मोटर खोल ली थी। तो इसके जो स्क्रू होंगे या लॉक लगे रहते हैं, पिन पिन वगैरह लगी रहती हैं, वो खोल लेनी है आपने। इस तरह की ये पिन होती हैं या नट बोल्ट लगे रहेंगे, वो खोल लें। तो खोलने के बाद इसको हमने चेक करना है कि इसका वायरिंग ख़राब है या इसका बुश। तो ये जी इसके बुश की इसके वायरिंग की आवाज़ थी बहुत ज़्यादा। वायरिंग इसका हम चेंज करेंगे। तो देखें, ऊपर वायरिंग है और नीचे इसका बुश है। बुश तो बिल्कुल ठीक है, वायरिंग का साउंड था, और वायरिंग हम चेंज करेंगे। नया और अच्छा ओरिजिनल जो है वो डालेंगे, क्योंकि वॉशिंग मशीन चलती रहती है मोटर इसकी ज़्यादा चलने की वजह से। अगर हम लो क्वालिटी का वायरिंग डालेंगे तो फिर उसमें साउंड आना शुरू हो जाएगा। तो अच्छा जो ओरिजिनल वायरिंग है वो आप डालें, उससे साउंड भी नहीं आएगा और मोटर अच्छी तरह चलती रहेगी। तो वायरिंग हम चेंज करेंगे। ये नया वायरिंग लिया है, इसको खोल के हम चेंज करेंगे। 6201 इसका नंबर है। तो आइए नया वायरिंग लगाते हैं, आपको दिखाते हैं कैसे फ़िट करना है। तो देखें, ये आपने इस तरह बुश ले लेना है। जो इसके अंदर वाला वायरिंग का बुश होता है उसके ऊपर आए बस। तो आप आहिस्ता आहिस्ता इसको ठोकर लगाएं हथौड़ी से, और ये अपनी जगह पे बैठ जाएगा। तो अभी इसका स्टेटर जो है वो अच्छी तरह फिट करते हैं। नीचे से अपनी जगह पे इसको बिठाते हैं। तो उसके बाद इसका जो रूटर है उसको ऑयल लगाएं आप। इसकी शाफ्ट को अच्छी तरह साफ़ कर लें, ऑयल लगाएं, और बुश में भी थोड़ा सा ऑयल लगाएं। कोई भी मोटर फिट करने से पहले अगर उसके बुश हैं तो आप ऑयल ज़रूर लगा लें। दोस्तों, वॉशिंग मशीन की मोटर कैसे खोलनी है, वो ड्रायर की हो या वाश साइड की, उसकी वीडियो मैंने अपलोड की हुई है। तो आप वो भी देख सकते हैं। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी मैं उसका लिंक दे दूँगा। तो वो आप देख सकते हैं कि किस तरह हमने मोटर बाहर निकालनी है। तो देखें, अभी हमारा स्टेटर जो है, रूटर जो है वो फिट हो गया स्टेटर में। अभी इसका जो ऊपर वाला कवर है उसकी फ़िटिंग करते हैं। इसकी फ़िटिंग आपने कवर को आपने अच्छी तरह बिठा के इसकी अच्छी तरह फ़िटिंग कर लेनी है, ताकि जो हमारा रूटर है वो अच्छी तरह स्मूथली घूमे। और इसमें आप प्ले वगैरह चेक कर लें। देखें, घुमाएं इसको अच्छी तरह, ये स्मूथ हो, और इसका प्ले वगैरह भी चेक कर लें ऊपर नीचे इसको करके शाफ्ट को। तो देखें, इस तरह आप ऊपर नीचे करके भी इसको चेक कर लें। थोड़ा बहुत प्ले होना चाहिए इसमें। तो इसके बाद इसके हम जो वो स्क्रू लगाएंगे। नट हमने लगा लिए हैं। नट लगाने के बाद अभी इसकी जो ऊपर वाली पुली है उसकी फ़िटिंग करेंगे। तो देखिए, इस तरह पुली फिट करने के बाद आपने इसका जो नट अच्छी तरह टाइट करना है। इतना भी टाइट नहीं करना कि ये फ्री हो जाए, आप अपने हिसाब से टाइट करें। और जो आगे वाला नट होगा उसको भी लाजमी अच्छी तरह टाइट कर लें। तो देखिए, मोटर बड़ी अच्छी तरह घूम रही है। तो अभी इसकी फ़िटिंग करते हैं।
तो इसकी फ़िटिंग हमने कर ली है। अगर फ़िटिंग की वीडियो बनाते तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाना था। इसका ये बेल्ट जो टूटा हुआ था वो भी हमने चेंज किया और इसका गियर बॉक्स भी चेंज किया। गियर बॉक्स के चेंज करने की वीडियो जो है मैं अपलोड कर दूँगा, वो भी आप देख सकते हैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। तो देखें जी, अभी बेल्ट लगा के हम इसको ऑन करके देखेंगे कि इसका भी साउंड आ रहा है या नहीं। तो अभी ऑन करके देखते हैं इसको। तो दोस्तों अभी साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, मोटर हमारी अच्छी तरह रिपेयर हो चुकी है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाली अच्छी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें।